أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه إن شاء الله آج ہم سورہ نساء کے 19ویں اور 20ویں رکوع کا مطالعہ کریں گے لیکن اس سے پہلے پچھلے ہفتے جو رکوع پڑھے گئے تھے ان کا ایک مختصر خلاصہ سب سے پہلی بات جب تک مومنین کتاب و حکمت پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق عمل پیرا رہیں گے تو حق کے دشمنوں کی رائے راہ سے بھڑکانے کی کوششیں کامیاب نہیں ہو سکتی دوسری بات اکثر سرگوشیاں اور خفیہ مشورے خیر سے خالی ہوتے ہیں الا یہ کہ ان کا مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر لوگوں کے معاملات بہتر بنانا اور ان کے مابین صلح سکھانا تیسری بات اللہ تعالیٰ کے نبیوں کے ذمے پیغام حق اس کی مخلوق تک پہنچا دینا اب جو لوگ اس پیغام کو قبول نہیں کرتے اور اللہ تعالیٰ کے رسولوں کی مخالفت کرتے ہیں تو اپنے لیے اپنے ہاتھ میں تباہی اور بربادی کا سامان پیدا کر دیتے ہیں چوتھی بات شرک ظلم عظیم ہے اللہ تعالیٰ اس کے علاوہ باقی سارے گناہوں کی مغفرت فرما دیتے ہیں شرک کرنے والے اپنی خواہشات کو ہی اپنا سب کچھ قرار دے لیتے ہیں دراصل یہ کسی اور کی نہیں بلکہ شیطان کی پیروی کرتے ہیں شیطان پر اللہ کی لعنت اور اس نے لوگوں کو رائے راہ سے بھٹکانا اپنے ذمے ایک فرض قرار دے رکھا اور وہ لوگوں کو دل فریب وعدے اور جھوٹی تمناؤں سے فریب دیتا ہے اور ایسے فریب خوردہ لوگوں کا انجام ذہن میں آخری بات جو ہم نے پڑھی تھی کہ محض تمناؤں سے کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی اصل اہمیت عمل کی ہے تو جو کوئی بھی وہ مرد ہو یا عورت ایمان لا کے اعمال صالح انجام دیتا ہے جنت کا مستحق بنے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب رحمۃ اللہ علیہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بخیر ہم سب کو قرآن کریم کا صحیح مفہوم عطا فرمائیں آئیے مطالعہ قرآن کا آغاز کرتے ہیں سورہ النساء رکوع نمبر 19 اور 20 جو کہ آیات 127 سے 141 پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ اور آپ سے پوچھتے ہیں فتویٰ نسواں کے بارے میں خواتین کے بارے میں قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ کہہ دیں اللہ تعالیٰ فتویٰ دیتا ہے تمہیں ان کے بارے اور جو تلاوت کیا جا رہا ہے تم پہ کتاب سے فی جتام النساء اللاتی لا تؤتونہن ما کتب لہن فترغبون ان تنکحوہن جو تین نسواں کے بارے میں نہیں تم دیتے ان کو جو لکھا ہوا ہے ان کے لیے اور تم رغبت رکھتے ہو کہ نکاح کر لو ان سے بل مستضعفین من البلدان وان تقوموا للیتام بالقسط اور نہ تمام بچوں کے بارے میں اور یہ ہے کہ تم قائم رہو یتیموں کے بارے میں انصاف کرو وما تفعلوا من خیر فإن اللہ کان بہ علیما اور جو بڑھائی تم کرتے ہو تو بے شک اللہ تعالیٰ اس کا علم رکھتا ہے اس میں دو الفاظ جو ہیں یہ پہلی دفعہ آئے ہیں یستفتونا اس کا روٹ ہے فتی فے تے یہ
आपसे हुक्म दरियाफ्त करते हैं, आपसे वजाहत पूछते हैं, और दूसरा लफ्ज है तरगब, रगब से बात तुम रुझान रखते हो, वसत या गुजाइश चाहते हो तो तुम रगबत रखते हो। पिछले रुकू की आखिरी आयात में ये बात वादे फरमा दी गई थी कि महज तमन्नाओं से कुछ हासिल नहीं होता, जिंदगी अमल से बनती है। तो जो कोई ईमान रखता है और हमारे साले अंजाम देता है, मर्द हो या औरत, जन्नत का मुस्तहक बन सकता है। सूरह निसा का ये रुकू भी मुआशरती अहकाम का तसलसल है, और याद दहानी करवाई जा रही है कि इस सूरह के शुरू में यतीम बच्चियों और बच्चों के बारे में जो अहकाम दिए गए थे और उनके जो हकूक मुतय्यन फरमाए गए थे, लोग उन पर अमल करें। और इस आयत में इन्हीं से कुछ मामला की मजीद वजाहत फरमाई गई है ताकि किसी को कोई भी शक व शुबा ना रह जाए। बुनियादी तौर पे इस आयत में यतीम और बेसहारा बच्चियों और बच्चों के बारे में इंसाफ कायम रखने का हुक्म दिया गया है, और यह अहकाम देने की वजह यह है कि अक्सर लोग इन कमजोरों और बेकसों के मुकर्रर करदा हकूक को अदा नहीं करते और उनके मालो दौलत पे कब्जा जमाए रखने के लिए मुख्तलिफ हीले और बहाने तलाश करते रहते हैं, जिनमें से पहली बात यतीम बच्चियों से इसलिए नकाह करना चाहते हैं ताकि सब कुछ उनके अपने पास नहीं है, और दूसरा यतीम बच्चों को उनका हक इसलिए अदा नहीं करते क्योंकि इस वक्त वो बहुत कमजोर हैं, वो नातवा हैं और अपना हक तलब करने की पोजीशन में नहीं है। ये दोनों तर्जें इंतहाई गलत हैं। हुक्म रबी ये है कि हर एक को इंसाफ के मुताबिक उसका हक दिया जाए ताकि ये कमजोर और नातवान भी इस मुआशरे का एक मुफीद कारकुन बन सके। इन मामलात में भलाई करने वाले लोग जो हैं वो ही इफलाह पाते हैं, वही हदायत हासिल करते हैं। और अगर किसी बीवी को खौफ हो अपने खामन से बदसलूकी या आराज का, तो ला जुनाहा अलैहिमा तो नहीं कुछ मजायक इन दोनों पे कि समझौता कर लें आपस में सुलह से, और सुलह ही बेहतर है। बहुत और पेश पेश है नफ्स लालच को वायन तो से लो वह तब तक हो पाई मल्ला हकाना बिना तामल ना खबीरा, और अगर तुम एहसान करो और तकबा करो तो बेशक अल्लाह ताला जो अमाल तुम करते हो इनसे बाखबर है। तो पहला अंडरलाइन रखो बालेहा, उनका शोर, उनके आका, या आप कह सकते हैं उनमें से फ्री के गालत, ओह जरा हजर बाश रेडी अशोहा। शोहा बुनियादी तौर पे किसी भी चीज को अपने लिए महसूस कर लेना और दूसरों को इस तक पहुंचने से रोकना, ये ऐसी कैफियत है जो आप बुखल और हिर्स का एक कॉम्बिनेशन भी कह सकते हैं। बाय माइलिनेस एंग्री, अल्लाह ताला के नजदीक हलाल कामों में सबसे नापसंदीदा फेल तलाक है, क्योंकि सूरत में एक बना बनाया घर टूट जाता है, और बच्चों की सूरत में तो सूरत हाल मजीद तकलीफ देह हो जाती है। इसलिए फ्रीकैन को हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए कि ये साथ बना रहे। बहरहाल अगर किसी खातून को अपने खामन से बदसलूकी या बेरगती का अंदेशा हो तो बेहतर यह है कि दोनों मिलकर सुलह कर लें और इस मसले का कोई हल निकालें, क्योंकि सुलह ही बेहतर है। बहरहाल नफ्स इंसानी में लालच का उंसर मौजूद है, लेकिन नाजायज लालच बुरी बला है।
ये बने बनाए तालुकात को खत्म करने का सबब भी बन सकता है। इसलिए सुलह करते वक्त दोनों फरीकैन को इस्लाम और तक्वा के रिवश अपनाए रखने की तलकीन की गई है। कुरान तस्तीउ अंतादलु बैनन निसाय वलो हरस्तो, और तुम हरगिज नहीं सताह रखते कि अदल कर सको निस्वाम के माँ बहन अगरचे तुम उसके हिर्स रखो। वला तमीलु कुल्लल मायले वतदरुहा कल मुअल्लका, तो ना पूरा मैदान तबा रखो किसी एक का कि छोड़ दो दूसरी को मुअल्लका की तरह या मुअल्लक हुए। वन तुसरे हो पतत्ता को फाइनल्ला काना गफूर रहीम, अगर तुम इसलाह करो और एहतियात बरतो तो बेशक अल्लाह ताला मगफरत फरमाने वाला रहम फरमाने वाला है। वही यदा फर्राका युग्निल्लाहु कुल्लम मिन साअतिह, और अगर दोनों अलग हो जाए गनी फरमा देते हैं अल्लाह ताला हर एक को अपनी वसत से। वकान अल्लाह वासिया, और अल्लाह ताला वसत वाला हिकमत वाला है। हरस तुम दिल से ख्वाहिश करो कल मुअल्ला का जैसे कुछ लटका हुआ, लाइक दिस सस्पेंडेड। सूरह निसा की आयत नंबर 3 में जहां मर्द को कुछ मखसूस हालात में एक से ज्यादा शादियों की इजाजत दी गई, वहीं पे इनके साथ बराबर का सलूक करने की शर्त भी आयत की गई, और साथ ही ये भी बता दिया गया कि एक शादी ही बेहतर है। बहरहाल अगर किसी ने अहकामात शरीयत के तहत रहते हुए एक से ज्यादा शादियां की हैं तो अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक उसे उन सब से अदल यानी बराबर का सलूक करना लाजिम है। और यह भी हकीकत है कि इंसान कमजोर वाकया हुआ है, खा कितनी भी कोशिश करे फिर भी ऐसा नहीं कर पाता। बहरहाल उस शख्स की यह जिम्मेदारी है कि उसका झुकाव किसी एक बीवी के साथ इस तरह से ना हो जाए कि वो पूरे का पूरा पलड़ा उसी की तरफ झुक जाए और दूसरा पलड़ा फिर हवा में मुअल्लक हो जाए, यानी दूसरी बीवी बिल्कुल ही नजरअंदाज हो जाए। इसलिए लाजम है कि जिस कदर हो सके सुलह सफाई और एहतियात से काम लिया जाए ताकि घर का निजाम अच्छे तरीके से चलता रहे। लेकिन अगर कुमियम बीवी इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि उनका नभा मुश्किल है तो अल्लाह ताला के कवानीन के मुताबिक अलहदी इख्तियार कर सकते हैं, और इन कवानीन की मखम बर्बदात अल्लाह ताला की किताब यानी कुरान करीम में मौजूद है। वलिल्लाह मा फी समावाति व मा फी अर्ज़, और अल्लाह ताला का है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है। वलकद वस्तैनल्लज़ीना उतुल किताबा मिन क़ब्लिकुम व इय्याकुम अन तत्तक़ुल्लाह, ताकि हमने वसीयत की जिनको मिली किताब तुमसे पहले और तुम्हें भी कि तकवा करो अल्लाह से। वइन तकफुरू फइन्ना लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, और अगर तुम कुफर करो तो बेशक अल्लाह ताला का है जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीन में है। वकान अल्लाहु गनीयन हमीद, और अल्लाह ताला गनी है हमद किया गया। इय्याकुम तुमको भी हमीदा तारीफ किया जुबान परेज, अल्लाह ताला ही का है जो कुछ आसमानों और जमीन में है। इस बात का जिक्र कुरान करीम ने बारहा मरतबा किया और इस आयत में यह बात दो दफा दोहराई गई। इसका मकसद ये है कि ये बात हर वक्त हमारे पेश नजर रहनी चाहिए कि हमारी अपनी कोई हैसियत नहीं, सब कुछ अल्लाह का है और सब कुछ उसी की वजह से। ये कायनात अल्लाह ने ही बनाई है और इसकी हर चीज उसी के अहकाम के तहत मसरूफ है। हमें भी अल्लाह ताला ने एक मकसद के तहत बनाया है और इस मकसद के हुसूल के लिए हमें अकल और समझ और इल्म जैसी नेमतों से नवाजा है, और यही चीज हमें दूसरी मखलूकात से
अलग करती है, और यही चीज हमारी दूसरी मखलूकात पे बरतरी की अलामत है। हमारे पास सिवाय किसी काम के नीयत के कोई इख्तियार नहीं है, क्योंकि अकल और समझ, इल्म और हिकमत, जो भी सलाहियतें हमारे पास हैं, जो भी कोई ताकतें हमारे पास हैं, सब कुछ अल्लाह ताला का दिया हुआ है, और अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों का सही इस्तेमाल करने का तरीका अल्लाह ताला की किताबों में दर्ज है। अंबिया इकराम और रसूलों ने इन्हीं तरीकों पे अमल करने की अमली तालीम दी। अल्लाह ताला की दी हुई नेमतों के इस्तेमाल को सीखने और मकसद हयात के हसूल के लिए बयान की गई निशानियों को समझने, यानी किताब इलैया से, कुरान करीम से मुस्तफीद होने के लिए तकवा बुनियादी शर्त। अगर आप याद करें तो यही बात कुरान करीम के शुरू में ही वाज़े तौर पर बयान कर दी गई, सूरह बकरा आयत नंबर 2, ज़ालिकल किताबु ला रैबा फीह हुदन लिल्मुत्तकीन। ये किताब है, नहीं है कुछ शक अंगेज इसमें, हदायत है मुत्तकीन के लिए। तकवा का आसान मफहूम हर मामले का बारीक मीनिंग के साथ जायजा लेना और ये देखना है कि आया ये काम अल्लाह ताला और उसके हबीब की रजा का बायस है या नहीं है। इस इत्तेहाद का फायदा हमें है, क्योंकि अल्लाह ताला इन चीजों का इत्तेहाद नहीं रखता। अल्लाह ताला और उसके हबीब के पेश नजर सिर्फ और सिर्फ मखलूक की बुनाई है। वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, अल्लाह ताला ही का है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है। वाकफा बिल्लाह वकीला, और काफी है अल्लाह ताला तुम्हारे वकील। ऐं यशा युज़हिबकुम अय्युहन्नास वयातिबि आखरीन, अगर चाहे तो ले जाए तुम्हें आए लोगों और ले आए औरों को। वकान अल्लाह वाला ज़ालिका कदीरा, और अल्लाह ताला इस बात पे कादर है। जाते लाए या लाता है, जिन लोगों को ये समझ आ जाती है इस कायनात में सब कुछ अल्लाह ताला का है और वो अपनी मखलूक का हर तरह से ख्याल रख रहा है, उन सबको वसाइल जिंदगी मुहैया कर रहा है, तो उन्हें ये मालूम हो जाता है कि अल्लाह ताला के सिवा बाकी सब मखलूक हैं, और ये सारी मखलूक अपने खालिक और मालिक के हकीकी की मोहताज है। उनका तवक्कुल अल्लाह पे कायम हो जाता है और वो अपनी सारी एहतियात उसी के साथ जोड़ लेते हैं और उसी की तरफ रजू रहते हैं। सूरह अहज़ाब आयत नंबर 3 में इरशाद है, और तवक्कुल रखें अल्लाह ताला पे, काफी है अल्लाह ताला बतौर वकील। और इसी तरह सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 96 में इरशाद है, कहते हैं काफी है अल्लाह ताला मुशाहिदा करने वाला, मेरे और तुम्हारे बाप है, बेशक वो अपने बंदों से बाखबर है, देख रहा है। और अगर लोग अल्लाह ताला की इन बातों पे ईमान ना लाए और कुफर भी असरार करते रहे, तो उन्हें मालूम होना चाहिए कि जिस खालक और मालिक के हकीकी ने उन्हें यहाँ पैदा किया है, वो इस बात की पूरी कुदरत रखता है कि उन्हें यहाँ से उठा ले जाए और उनकी जगह और लोगों को ना पहुंचाए। सूरह इब्राहिम आयत नंबर 19 में इरशाद है, क्या नहीं देखा तुमने कि अल्लाह ताला ने खलक फरमाया है आसमानों को और जमीन को हक के साथ, अगर वो चाहे ले जाए तुम्हें और ले आए खल के जरिए। मन करना जरूरी तो सवाबत दुनिया फाइंदल्लाए सवाबत दुनिया वाल आखिरा, जो कोई इरादा करता है सवाब दुनिया का तो अल्लाह ताला के पास है सवाब दुनिया और सवाब आखिरा। वकान अल्लाह समीयम बसीरा, और अल्लाह ताला समी है, बसीर है। अल्लाह ताला के पास दोनों तरह के सवाब मौजूद हैं। अब ये हम पे मुनसर है कि हम किस सवाब के तलबगार हैं और उसके लिए हम कितनी मेहनत करते हैं।
मुताले कुरान से हमें तीन तर्जों का पता चलता है। सबसे पहली कैटेगरी उन लोगों की है जो अपने अमाल का सिला इसी दुनिया में चाहते हैं। सूरह बकरा की आयत नंबर 200 में इशारा है, बस लोगों में से कुछ हैं जो ये कहते हैं, ए हमारे रब दे हमें दुनिया और कुछ नहीं बनता इनके लिए आखिर। दूसरा, वो लोग जो दुनिया और आखिरत दोनों में बढ़ाई के तलबगार हैं। सूरह बकरा की आयत नंबर 201 में इशारा है, और लोगों में से कुछ हैं जो कहते हैं ए हमारे रब दे हमें दुनिया में हंसना और आखिरत में हंसना और बचा ले हमें आग के आसपास। और फिर एक तीसरी कैटेगरी है जो सिर्फ और सिर्फ आखिरत के तलबगार है, और इसका जिक्र सूरह बकरा की आयत नंबर 207 में, और लोगों में से कुछ हैं बेच डालते हैं अपनी जान तलाश में अल्लाह ताला की रजा के, अल्लाह ताला अपने बंदों को बहुत मेहरबान है। अल्लाह ताला हर जगह मौजूद हैं, सब कुछ सुनते हैं, सब कुछ देखते हैं, इसलिए किसी की नीयत और किसी का भी अमल उनसे छुपा नहीं रहता। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू कवामीना बिल्क़िस्त शुहदा अलिल्लाह, ए ईमान वालों हो जो इंसाफ कायम रखने वाले अल्लाह ताला के लिए गवाही देते हुए। वलौ अला अन्फुसिकुम अबिल वालिदैनि वल अक़रबीन, अगरचे वो खुद तुम्हारे ऊपर या तुम्हारे वालदेन और कराबत दारों पर, अय्यकुन गनीजन ओ फकीरन फल्लाहु औला बिहिमा, अगरचे वो गनी है या फकीर तो अल्लाह ताला ज्यादा खैर खा है दोनों। वला तत्तबिउल हवा अन तत्तबिउ, बस मत इत्तबा करो अपनी ख्वाहिशात का ताकि अदल कर सको। वह तलबू और तो रेजू अल्लाह खाना बना तमल कभी, और अगर तुम हेर फेर करो या आराज पर तो बेशक अल्लाह ताला जो अमाल तुम करते हो इनसे अवला ज्यादा नजदीक मेर अलहवा ख्वाहिश तलू पेच दो तोड़ मोड़ दो। ईमान वालों की ये जिम्मेदारी है वो किसी भी मामले में इंसाफ का दामन अपने हाथ से ना छोड़े। निजाम इंसाफ में गवाही को एक मरकजी हैसियत है, और जज साहबान या काजी साहबान अपने सामने पेश की गई गवाही के मुताबिक फैसला करते हैं। इसलिए अहले ईमान पे लाजम है कि गवाही देते हुए उनके पेश नजर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला और उसके नबी की खुशनुदी है। इस बात से कतई नजर क्योंकि गवाही की वजह से खुद इनके अपने, इनके वालदैन या करीबी रिश्तेदारों के मुफादात को नुकसान पहुंचे। अपनी मखलूक के साथ अल्लाह का ताल्लुक सबसे ज्यादा, इसलिए अहले ईमान अपनी ख्वाहिशात के पीछे पड़ के अदल को ना छोड़ दें। अगर तुमने कज बयानी की या तुमने पहलू तय की तो जान लो जो कुछ भी तुम करोगे अल्लाह ताला उससे पूरी तरह बाख। यकीन रखो अल्लाह ताला उसके रसूल और उस किताब का उसने नाजिल फरमाई अपने रसूल पे, और इस किताब का जो नाजिल फरमाई इससे पहले। وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ, और जो कोई कुफर करता है अल्लाह ताला और उसके मलाइका, उसकी किताबों और उसके रसूलों और यौम आखिर का, वका जल्ला जलालम बही, तहकी भटक गया गुमराही में बड़ी दूर। ऐ ईमान वालों तुम्हारे ईमान का अमली सबूत यह है कि अल्लाह ताला उसके रसूल कुरान करीम के इरशादात पे पूरी तरह से अमल पैरा हो, अल्लाह ताला की किताब को अपनी जिंदगी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक के मुताबिक नाफिज करो,
और तुम्हारे पेश नजर हर वक्त अल्लाह उस नबी की रजा होनी चाहिए। लेकिन जो कोई अल्लाह ताला उसके मलाइका उसकी किताबों उसके रसूलों और यौम आखिर का इनकार करता है और अपनी मन मर्जियां करने की तरजीह देता है तो वह जान ले कि गुमराही में भटकते बहुत दूर निकल चुका है और भटके हुओं का अंजाम कभी भी बुरा नहीं होता। इन लदीना आमानू सुम्मा काफरू सुम्मा आमानू सुम्मा काफरू सुम्मा ज़ादू कुफरा, बेशक जो ईमान लाए फिर कुफर किया फिर ईमान लाए फिर कुफर किया फिर बढ़ते ही चले गए कुफर में। लम यकुन अल्लाहु लियग़फिर लहुम वला लियहदिहिम सबीला, नहीं है कि अल्लाह ताला मग़फ़िरत करे इनकी और ना इनकी हदायत की कोई सबील है। अज़दादू ज्यादा हो गए आगे बढ़ गए, वो लोग जो दावा ईमान करते हैं फिर कुफर करते हैं फिर ईमान लाते हैं और फिर कुफर के अंधेरों में ही बढ़ते चले जाते हैं, अमली लिहाज से ये मुनाफिक है। ना तो ऐसे लोगों को तौबा की तौफीक मिलती है जो अपने लिए मगफरत का बंदोबस्त कर लें और ना ही उन्हें हदायत मिलती है कि सही रास्ते पे गामजन हो सके। बशर मुनाफिकीन मुल्ता सुना दे मुनाफिकीन को बेअन लहुम अज़ाबन अलीमा, उनके लिए आलमनाक आसान लिल्लज़ीना यत्तख़िज़ूना अल-काफ़िरीना औलिया मिन दूनि अल-मोमिनीन, जो बना लेते हैं काफरों को दोस्त बजाय मोमिनीन को, यब्तगूना इंदहुम इज़्ज़ता फ़इन्न अल-इज़्ज़ता लिल्लाहि जमीअन, तो क्या वो मुतलाशी हैं उनके हाथ से इज्जत के, तो बेशक सारी इज्जत अल्लाह ताला की। बशर से मुराद होता है कोई भी ऐसी खबर जिसे सुन के चेहरे का रंग या तासरात बदल जाए। तो ऐसा ये हक इन मुनाफकाना रिवश रखने वालों को यह खबर पहुंचा दे कि उनके करतूतों की उन्हें ऐसी सजा दी जाएगी कि उनके सारे बालकस निकाल दे, उनके सारे मर्स दूर हो जाए। और वो लोग जो दावा ईमान करते हैं वो भी खबरदार हैं कि मोमिनों को छोड़ के काफिरों को दोस्त ना बनाएं, क्योंकि अगर इस दोस्ती की वजह कुछ इज्जत अफजाई हासिल करना है तो उन्हें मालूम होना चाहिए कि सारी की सारी इज्जत दार हकीकत अल्लाह की है। सूरह अनफाल आयत नंबर 49 में इरशाद है, जो कोई तवक्कल रखता है अल्लाह ताला पे तो बेशक अल्लाह ताला इज्जत वाला हिकमत वाला। तो मफहूम यह है कि इज्जत हासिल करने के लिए अल्लाह ताला पे तवक्कल रखना शर्त है। और सूरह मुनाफिकून आयत नंबर 8 में इरशाद है, इज्जत अल्लाह ताला के लिए है उसके रसूल के लिए है और मोमिनीन के लिए है, लेकिन मुनाफिकीन इस बात से दाएं हैं। वक्त नज़ला अलैकुम फिल किताब, तहकीक नाज़िल हो चुका है तुम पे किताब में, अनिदा समय तुम आयत अल्लाह है यकफुरा, अनिदा समय तुम आयत अल्लाह है यकफरो बिहा व यस्तहज़ाउ बिहा, कि जब तुम सुनो अल्लाह ताला की निशानियों के साथ कुफर और उनका इस्तहज़ा करते, फला तक़ुदु माहुम हत्ता यकूजू फी हदीस में भाएंगे, तो ना बैठो इनके साथ हत्ता के वो मशगूल हो जाएं किसी दूसरी बात में। इन्ना कौम एजाम मिस्र हो, तब तुम भी इन्हीं के मिस्र हो। इन अल्लाह जामिल मुनाफिकीना वल काफिरीना फी जहन्नम जमीया, बेशक अल्लाह ताला जमा करता है मुनाफिकीन और काफिरीन को जहन्नम में, सब यहूजु शामिल हो जाए बात करने लग जाए, दे एंगेज हदीस कोई नई बात कन्वर्सेशन। कुरान करीम ने बारहा अल्लाह ताला की निशानियों के साथ इस्तेहज़ा करने वालों का जिक्र है और अहले ईमान को उनके साथ दोस्ती करने से भी मना किया गया है। सूरह मायदा आयत नंबर 57 में इरशाद है, ऐ ईमान वालों मत बनाओ उन्हें दोस्त
जो बनाते हैं तुम्हारे दीन को हंसी और खेल, इनमें से जिन्हें दी गई किताब तुमसे पहले, और कुफ्फार तक्वा हासिल करो अल्लाह ताला से अगर तुम मोमिन। इस आयत में भी अल्लाह ताला की निशानियों से इस्तेदा करने वालों की सोबत से भी मना किया गया है, क्योंकि सोबत का बहरहाल एक असर होता है। अगर आप चर्चियों के महफिल में बैठेंगे, चाहे आप कुछ चर्च मुस्सी ना करें, लेकिन आपके कपड़ों में वो बदबू जरूर रश बस जाए। ऐसे वक्त में नाफरमानों के महफिल में बैठना गोया उन्हीं का हिस्सा होना। सूरह जासिया आयत नंबर 9 में इरशाद है अल्लाह ताला की निशानियों का, और ये आयत जो है अल्लाह ताला की निशानियों का मजाक उड़ाने वालों के अंजाम के बारे में इसका तर्जमा है। और जब उसके इलम में आता है हमारी निशानियों में से कोई बात बना लेता है उसकी हंसी, यही है दिल के अजाब एहानत है, अजाब एहानत है। दुनिया में आमतौर पर एक जैसी तर्ज रखने वाले लोग इकट्ठे होते हैं, और यही असूल अगले जहान वालों अगले जहान में भी लागू होता है, और एक जैसी तर्ज रखने वालों को इकट्ठा कर दिया जाता है। सारे मुनाफिक जहन्नम में इकट्ठे किए जाते हैं। सूरह निसा आयत नंबर 145 में इरशाद है, बेशक मुनाफिकीन आग के सबसे निचले तबके में, और तुम हर कितना पाओगे इनके लिए कोई नुसरत करने वाला। यतरम पासूना बेको, जो ताक में है तुम्हारे, या कहते हैं जो ताक में लगे रहते हैं तुम्हारे, पैनकार रकुम फतह में अल्लाह कालू अलम रकुम महाकुम, जो अगर तुम्हें फतह मिले अल्लाह ताला से तो कहते हैं क्या ना थे हम तुम्हारे साथ, पैनकान अल काफिर ना नसीब मोमिनी, और अगर काफरों को मिले कोई हिस्सा तो कहते हैं क्या ना थे हम हावी तुम पे और हमने बचाया तुम्हें मोमिनीन से, फल्लाहु याकुम बैनकुम यौमल क़ियामा, बस अल्लाह ताला फैसला फरमाता है तुम्हारे माँ बहन यौमल क़ियामा, वलैन यजअलल्लाहु लिलकाफिरीन अलल मोमिनीन सबीला, और हरगिज़ नहीं देता अल्लाह ताला काफरों को मोमिनों पर कोई राह। ये तरफ पास होना इंतजार करते हुए मस्तहबिल, हमने गहराव कर लिया था, नम ना हमने मना किया, हमने बचा दिया तो वी प्रोटेक्टेड। मुनाफिकों का दर्ज अमल यह है कि वो अहले ईमान की मुखालफत भी मोल नहीं लेना चाहते, और साथ ही साथ काफरों से भी बना के रखना चाहते हैं ताकि हर वक्त उनके पास दोनों रास्ते खुले रहे। तो अंजामे कार के मुंतजर रहते हैं कि ऊंट किस करवट बैठता है। अगर अल्लाह ताला की मेहरबानी से मुसलमानों को कोई कामयाबी मिलती है तो वो ये जताने लग जाते हैं कि उसकी वजह यह है कि वो इस मार्के में मुसलमानों के साथ थे, और अगर कभी मुसलमानों के खिलाफ काफरों को कोई कामयाबी मिल जाती है तो ये फौरन के पास पहुंच के ये जताने लग जाते हैं कि ये कामयाबी उनकी चालबाजी की मालूम नहीं है। अल्लाह ताला हर चीज से बाहर और सबके बीच यौमुल क़ियामा को फैसला फरमा देता है। इन दोनों रुकों का एक मुख्तसर खुलासा, यतीम बच्चियों और बच्चों को इंसाफ के मुताबिक उनके जायज हकूक की अदायगी हर एक पे लाजिम है, ताकि वो भी इस माशरे का एक मुफीद कारकुन बन सके। मियां और बीवी माशरे की बुनियादी इकाई है, इस इख्तलाफ की सूरत में दोनों को अपने मामलात अफहाम व तफहीम से हल करने चाहिए, ताकि बना बनाया घर ना एक से जायद बीवी की सूरत में शोर की जिम्मेदारी है, वो सबके साथ बराबरी का सलूक करे। अगर अदब निभा की सूरत में तलाक की नौबत आ जाए तो शरीयत के अहकाम के मुताबिक अहदगी इख्तियार की है। तकवा की अहमियत बहुत ज्यादा है, और तकवा हासिल करने पर बार बार जोर दिया गया। पुराने क्रीम से हदायत पाने के लिए तकवा बुनियादी शर्त। हमारी बढ़ाई
अल्लाह ताला उसका दी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। अल्लाह ताला को ये कुदरत हासिल है कि हमें ले जाए और हमारी जगह और को एक मसाली माशरे की बुनियाद इंसाफ पर होती है ताकि हर एक को उसका हक मिल जाए। निज़ाम इंसाफ में गुवाही की अहमियत बहुत ज़्यादा है। अहले ईमान में ये लाजम है कि सिर्फ अल्लाह ताला की रजा की खातिर सच्ची गुवाही दें, खा इनके अपने ऊपर वालदैन और रिश्तेदारों के मुफादात को ठेस पहुँचे। हम सबकी भलाई अल्लाह ताला उसके फरिश्तों उसकी किताबों उसके रसूलों और यौम आखिर पे ईमान लाने और अपनी जिंदगी को संवारने में और इस सिलसिले में मुनाफ़िक़त करने वालों का अंजाम बयान है। अल्लाह ताला हम सबको कुरान करीम का सही मफ़हूम अता फरमाए और हमें इस पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के मुताबिक अमल करने की तौफीक दे। सदकल्लाहु अलैहिल अज़ीम सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही वसल्लम। Thank you.